नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल वैदिक मेडिकोज में। दोस्तों आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट का, जिसे कि मैन्युफैक्चर करती है सिप्ला कंपनी। बात करें इसके एमआरपी की, तो इसके 10 टैबलेट की जो एमआरपी होती है 46 रुपये 75 पैसे। इस सर्दी खांसी में यूज होने वाली कॉमन सी मेडिसिन है, जो कि आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोरों पर आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों बेसिकली 3 साल्ट के कॉम्बिनेशन से बनी होती है, सिट्राजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड, फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और पैरासीटामोल। सिट्राजिन की जो क्वांटिटी होती है 5 mg, फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड की होती है 10 mg और पैरासीटामोल होता है 325 mg। सिट्राजिन जो बेसिकली रोल प्ले करता है वो सर्दी खांसी से जो हमारी नाक बहती है या आंखों में पानी आता है या बार बार छींके आना, इस टाइप के जो एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं उनके ट्रीटमेंट में सिट्राजिन हेल्प करता है। फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड इस सर्दी खांसी के कारण जो नाक बंद हो जाती है तो उसको ओपन करने में एज ए नेजल डिस्कंजेस्टेंट काम करता है। और पैरासीटामोल सर्दी खांसी के कारण जो फीवर आ जाता है या बदन दर्द हो जाता है, इस टाइप के जो लक्षण होते हैं उनके ट्रीटमेंट में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। इसकी डोजिंग की बात करें तो हम इसे खाने के साथ या खाने से पहले दोनों कंडीशन में ले सकते हैं। अगर बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स की, वैसे इसको लेने से कोई डेंजरस साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होते हैं, लेकिन कभी कभार कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाते हैं, जैसे जी मिचलाना, वॉमिटिंग होना या चक्कर आना, मुंह सूखना। इस टाइप के कभी कभी साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि अस्थायी होते हैं। वो जब हम दवाई लेना छोड़ देते हैं तो उसके बाद अपने आप सही हो जाते हैं। अगर इसमें प्रिकॉशन की बात करें तो हमें प्रेगनेंसी में इसे कतई यूज नहीं करना है। अगर कोई मदर ब्रेस्ट फीडिंग कराती है बेबी को, उस कंडीशन में भी बिना डॉक्टर की कंसल्टेशन के हमें यूज नहीं करना है इसे। या हम किडनी या लीवर से रिलेटेड किसी बीमारी से जूझ रहे हैं तो उस कंडीशन में भी बिना डॉक्टर की सलाह के ये मेडिसिन नहीं लेनी है। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। यदि आपको किसी भी मेडिसिन रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो दोस्तों तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू।